नमस्कार दोस्तों, आज फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में, जहां पर हम आपको नई नई जानकारी देते रहते हैं। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसी ही नई जानकारी के साथ आपके सामने आए हैं। तो आप देख सकते हैं, ये मेरे सामने हम कुछ सामग्री रखी है। अक्सर क्या होता है, जैसे मौसम बदल जाता है या फिर कई बार ऐसा होता है कि लोगों को पुरानी खांसी हो जाती है, जिसमें बलगम और इस तरह की बहुत सारी जो है समस्याएं आ जाती हैं। खांसी, जुखाम, नज़ला और इस तरह की बहुत सारी समस्याएं जो हैं सामने आती हैं। कि कई बार तो ऐसा होता है कि हम जो है बहुत सारा ट्रीटमेंट करा लेते हैं, एलोपैथी दवाई ले लेते हैं, होम्योपैथी ले लेते हैं, आयुर्वेदिक ले लेते हैं, लेकिन उसके पश्चात भी जो है असर नहीं हो पाता है। तो उसके पश्चात हम ऐसा क्या करें घर पर कि जिससे कि हम जो है अपने घर पर ही अपनी जो बीमारी जो है उसको ठीक कर सकें। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरे पास इस बर्तन में हमें जो है 3 सामग्री ले लेनी है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसमें जो है हमने 3 सामग्री ली है। आधा चम्मच जो है हल्दी है, एक छोटा टुकड़ा अदरक का है। अदरक की मात्रा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, 20 से 30 ग्राम आपको लेना है, जितना आप सहन कर सकें, जिससे कि आपके गले में ज़्यादा दिक्कत ना हो, उतना अदरक आप ले सकते हैं। तीसरी जो सामग्री है, इसमें दोस्तों हमने जो पीपल होता है, जो गरम मसाले में डाला जाता है, वो हमने पीसा है, वो पीस कर लिया। और इसमें एक सफ़ेद मिर्च जो है वो भी हमने इसमें डाली है। इन दोनों को हमने एक साथ पीस लिया है। पीसने के बाद आप देख सकते हैं चूर्ण की तरह से इसको पीस ले, इसका बना लेते हैं। आपको चूर्ण करने के बाद ये जो अदरक है इसको इसमें कस लेना है, आपने कद्दूकस कर लेना है। कद्दूकस कर लेने के बाद आपको जो है उसके बाद ये जो है दूध ले लेना है अपनी आवश्यकता अनुसार, जितना आप आराम से पी सकें। दूध गाय का या भैंस का आप ले सकते हैं, यदि देशी गाय का मिले तो और उत्तम है। और इस चीज़ की आपने जानकारी रखनी है दोस्तों, इसमें दूध में आप पानी न डालें बिल्कुल भी, और इस दूध को आप ऐसे ही चलाते रहें जब तक ये गाढ़ा इसकी जो है मलाई ना बन जाए। आप देख सकते हैं दूध हमने जो है बॉयल होने के लिए रख दिया है। और ये एक ऐसी औषधि है, ऐसी खुराक है जिसको आप बड़ा छोटा हर उम्र का जो है व्यक्ति इसको ले सकता है। मीठा आप अपनी आवश्यकता अनुसार डाल सकते हैं। तो अब हम जो है अपनी जो सामग्री है उसको, जिसमें अदरक हमारे पास बचा है, उसको हम कद्दूकस कर लेते हैं। ये हम जो है अदरक जो है इसको कद्दूकस कर लेंगे और उसके पश्चात हम अपनी सामग्री तैयार करेंगे। जो ये औषधि है दोस्तों, अच्छी जो है, जो खांसी है, बलगम है और इस तरह की जो समस्याएं हैं वो इससे ठीक हो गई है 2 से 3 खुराक में ही। आप देख सकते हैं। अब आप देख सकते हैं ये हमारी जो है सामग्री रेडी हो गई है। अब हम इसको, ये जो हमने दूध जो अपना बॉईल किया है, अब हम इसमें एक एक करके जो है ये सामग्रियां जो है छोड़ देंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे अदरक, उसके बाद जो हमने काली मिर्च और जो पीपल होती है उसका जो पाउडर बनाया है वो हम डालेंगे और इसको अच्छे से इस दूध में जो है मेल्ट कर लेंगे। आप देख सकते हैं अच्छे से जो है सामग्री में हमने जो है इसको मेल्ट कर लिया है। अब हम इसमें हल्दी डालेंगे। उसके बाद जितना आपने मीठा आप ले सकते हैं उतना डालें। यदि आप मीठे के बिना पी सकते हैं तो आप बिना मीठे के भी इसको पी सकते हैं। मीठा आपके स्वाद अनुसार आप उतना ले सकते हैं। अब जो है इसमें हमने जो है शुगर अपने हिसाब से हमने ऐड कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें जो है हल्दी जो है डाल देते हैं। ये हमने जो है इसमें हल्दी डाल दी है और इसके बाद जो है हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जब तक ये अच्छे से मेल्ट नहीं है, जिस तरह से मावा हमारा हो जाता है,
तब तक हम इसको इस तरह से ही चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये खांसी, नज़ला, जुकाम उसके लिए इतनी अच्छी आयुर्वेदिक और बिना किसी लागत की और जो है शरीर को हष्ट-पुष्ट और बलवान बनाने वाली बहुत ज़बरदस्त औषधि है। आप अगर 2-3 इसकी खुराक लेंगे, उसमें आप देखेंगे कि आपको इतना फ़ायदा होगा कि यदि आपको किसी तरह की और कमज़ोरी की भी शिकायत है तो वो भी इससे ठीक हो जाएगी। अब लगभग हमारा जो दूध है वो लगभग आधा हो चुका है और मेल्ट होने में कुछ ही इसका जो है समय बाकी है। इसको हम चलाते रहेंगे थोड़ी देर और धीरे धीरे आप देखेंगे दोस्तों इसका जो है कलर भी जो है बदल चुका है, हल्का ये पीला रंग हो गया क्योंकि इसमें हल्दी डली है और दूसरा जो है गाढ़ा भी होता जा रहा है। दोस्तों हमारी जो ये औषधि है ये बिल्कुल जो है रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं इतनी गाढ़ी, आराम से, बहुत बढ़िया। और आप इसको जो है यदि और गाढ़ी करना चाहते हैं तो इसको थोड़ी और पकाकर जो है आप यूज़ कर सकते हैं। और ये एक बहुत ज़बरदस्त टॉनिक है खांसी, नज़ला, जुकाम, इस तरह गले से संबंधित सारी बीमारी के लिए, कफ की जितनी बीमारी है उसके लिए औषधि बहुत ही ज़बरदस्त है। सामग्री हमने आपको पहले बता दी है। इसमें आपने पीपल, अदरक, हल्दी और सफ़ेद मिर्च, इनका जो चूर्ण है वो इसमें डाल देना है। उसके पश्चात देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त इसमें रंग आया। ये एक तरह का मावा बन चुका है। इसको आप गरम गरम थोड़ा पी लेंगे तो सुबह तक आपकी खांसी, नज़ला, सब खत्म। तो दोस्तों दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर हमें अवश्य बताएं, ताकि इसी तरह की नई नई जानकारी हम आपके लिए लेकर आते रहें। तो आज की वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे की वीडियो में आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।